सियालदह में जैसे कि आप देख सकते हैं एक वेटिंग रूम है, आप आके एक बार विजिट कर सकते हैं यहाँ पर। बहुत कम चार्जेस है यहाँ पर इसका, आके एक बार विजिट कर सकते हैं। मात्र 10 रुपये में आप एक बार सियालदह में आके इसमें एक बार विजिट कर सकते हैं। 13 नंबर प्लेटफॉर्म में आके एक बार विजिट कर सकते हैं। इसमें बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। तो इसका फेयर पड़ा है मात्र 10 रुपीज़। आप भी आके थोड़ा लुत्फ़ उठा सकते हैं। आप देख सकते हैं ये वाला है, ठीक है। आप इसमें आके अपना वेट कर सकते हैं रूम में, ठीक है। सियालदह में अभी मैं हूँ, 13 नंबर प्लेटफॉर्म में आप आकर के अपना आराम से एक बार आके विजिट कर सकते हैं। इस पर बहुत अच्छा है। आप अंदर से इतना सुंदर इंटीरियर है, क्या बताएं आप, विजिट ज़रूर करें। 13 नंबर में आके आप थोड़ा सा आराम कर सकते हैं। आप देख सकते हैं उस तरफ में है, 13 नंबर में आके आराम कर सकते हैं।